इंडिया में सबसे ज्यादा बिकने वाले 10 मैंगो जूसेस। 10 मजा आया और मैं ये जो मजा है हिंदुस्तान के हर व्यक्ति को देना चाहता हूं। पर है वी फ्रेश मेड इन थाईलैंड, प्राइस 100। नौवे पर है मोगू मोगू, प्राइस 70। प्राइस 60। सातवां ओशन, ये पानी है मैंगो जूस, प्राइस 50। इस वीडियो को स्पॉन्सर किया ठेले वालों ने। मुझे मारो मारो मुझे मारो मारो नहीं, ये मजाक हो रहा है। एक सेकंड यार, मजाक हो रहा है।